हाँ जी जड़ी बूटी रसायन सिंह में आप सभी दोस्तों का स्वागत है जी आज जो जानकारी है जी वो जानकारी है हरड़ के हवाले से जानकारी है कि जो हरड़ है इसके पहले हमने वो बताया था जी पाया कलप जो छः ऋतुओं में अलग अलग तरीके से हरड़ खाने का बदान है वो बताया था जी अब आज बताएंगे कि हरड़ है जो ये किन लोगों को नहीं खानी चाहिए और किन किन लोगों को ये सूट नहीं करती उनके हवाले से जानकारी है जी और जिसको बात समझ आए जी इसको समझने की कोशिश करें आप लोगों को एक बात ये समझनी पड़ेगी कि आगे तो जाकर देख लिया है कुछ पल्ले नहीं पड़ता सिवाय बीमारियों के और थोड़ा पीछे मुड़ना पड़ेगा जी अपने सभ्याचार की तरफ मुड़ना पड़ेगा सभी को आज नहीं तो कल कल नहीं तो जब पूरा बर्बाद हो जाओगे तब जाके आपको वापस मुड़ना पड़ेगा तब तक आपके पास कुछ नहीं रहेगा जी ठीक है जी सब कुछ यहूदियों ने अपने कब्जे में लेना है जी सिस्टम इसीलिए समा रहते हुए इसको समझें अपने सभ्याचार को समझें और सभ्याचार को समझने के बाद अपने कल्चर को अपनाइए अंग्रेज़ों की रीस मत कीजिए और जो यहाँ का है जड़ी बूटी है उसका रहस्य समझने की कोशिश करें और अपने शरीर को नरोल, ठोस और मज़बूत बनाए रखें और बंदा वही होता है जी जिसमें बंदे जितना ज़ोर हो और बेल्ट बांध के पेंट रोकने का शरीर पे कोई फ़ायदा नहीं है जी और बड़े बड़े फोन एप्पल वग़ैरह के रखने के भी कोई फ़ायदा नहीं यदि बेल्ट लगाकर कमर पे पेंट को रोकना पड़ता है जी ठीक है जी तो बेकार हैं एप्पल के फ़ोन रखने भी यदि आपको बेल्ट का सहारा लेना पड़ रहा है और पैंट रोकने के लिए क्यों आपकी पिठ तो है नहीं बैक तो है नहीं बैक कब बनती है जी जब बैठ कर निकालते हो उठा बैठी करते हो लगातार बैठ कर निकालते हो तो बाइक बनती है फिर वेल्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पेंट खुद ब खुद रुक जाती है जी हाँ जी चलते हैं हरड़ किन लोगों को नहीं खानी चाहिए उस तरफ ठीक है जी जेड़ा व्यक्ति भाई कमज़ोर होवे उसको हरड़ का सेवन नहीं करना चाहिए थकावट ज़्यादा महसूस कर रहा हो और कमज़ोर हो उसको हरड़ का सेवन नहीं करना चाहिए ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਕੋ ਖੁਸ਼ਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵੀ ਹਰੜਾ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੇ ਜੀ ਜਿਸ ਬੰਦ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਭੁੱਖੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਈ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ ਭੁੱਖਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਭੁੱਖਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਹਰੜਾ ਦਾ ਸੇਵਨ ਨਾ ਕਰੇ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਖਾਏ ਪਹਿਲੇ 1-2 ਦਿਨ सही तरीके से फेर हरड़ का सेवन कर सकता है जी भूखे पेट हरड़ का सेवन नहीं करना चाहिए जी और जेड़े व्यक्ति को तात की समस्या है सपन दोष है तात है वो बंदा भी हरड़ का सेवन ना करे जी गर्भवती महिला भी हरड़ का सेवन ना करे जी बुखार वाले नु पीली हरण ना दी जाए जी कब्ज वाला बंदा 7 ਮਾਸੇ ਤੱਕ ਹਰੜ ਕੋ ਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੀ ਕੋ ਕਬਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ 7 ਗ੍ਰਾਮ ਤੱਕ ਉਹ ਹਰੜ ਨੂੰ ਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਜੀ ਜੇ ਹਰੜ ਨਾਲ ਕੋਈ ਉਪ ਉਦਰਾਬ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਨਿੰਬੂ ਦਾ ਸੇਵਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਜੀ ਹਰੜ ਦਾ ਉਪ ਉਦਰਾਬ ਸ਼ਹਿਦ ਚਟਣ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ਹਿਦ ਤੇ ਨਿੰਬੂ ਹਰੜ ਦੇ ਦੋ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿ ਲੋ ਜਾਂ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿ ਲੋ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਸਲਾਹਕਾਰ ਕਹਿ ਲੋ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਿੰਬੂ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਛੋਟੀ ਜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੀ ਕਿਸੇ ਭਰਾਵਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਜਾਏ ਤੋਏ ਦੇ ਉਪਰ ਗੌਰ ਕਰਿਓ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ